एक गांव के पास घना जंगल था, जहां एक बहादुर किसान रमेश अपनी फसलों की देखभाल करता था। उसी जंगल में एक भयानक शेर भी रहता था। एक दिन शेर उसकी खेत की बैलों पर हमला करने लगा। किसान ने किसी तरह शेर को भगाया, पर उस दिन से दोनों के बीच दुश्मनी शुरू हो गई। हर रात शेर खेत के पास घूमता, दहाड़ता और किसान को डराता। किसान भी डंडा और मशाल लेकर पहरा देता। एक बार शेर ने फिर हमला किया, तो किसान ने साहस दिखाते हुए आग की मशाल शेर के सामने घुमा दी। शेर डरकर पीछे हट गया, लेकिन इस संघर्ष में किसान घायल हो गया। अगली सुबह गांव वालों ने किसान की मदद की और खेत के चारों ओर मजबूत बाड़ बना दी। शेर समझ गया कि अब किसान को हराना आसान नहीं। समय बीतने के साथ शेर जंगल की गहराइयों में चला गया और किसान ने अपनी हिम्मत से यह दुश्मनी जीत ली।